हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 बहुत ही खूबसूरत अहादीस प्लीज़ ज़रूर सुनिएगा और स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। हमारे नबी पाक ने ऐसी औरतों को जन्नत की बशारत दी है जिनके नाबालिग 1, 2 या 3 बच्चे फौत हो चुके हों, फिर उसने उस पर सब्र किया हो। आपने दूसरा इरशाद फरमाया कि शब जुमा सूरत दुहान की तिलावत करने वाला बख्शा हुआ है। तीसरा आपने इरशाद फरमाया कि जिस भी शख्स ने नमाज फजर के बाद सूरत इखलास को 10 दफ़ा पढ़ा तो उस दिन उसे कोई गुनाह नहीं पहुंचेगा, अगरचे शैतान कितनी ही कोशिश क्यों न कर ले। आपने फरमाया कि जो भी शख्स इस्लाम में पहल करता है वो गुरूर से पाक होता है। आपने इरशाद फरमाया कि तुम जिस भी चीज़ को अल्लाह के डर से छोड़ोगे